एक्साइड की जो कंपनी है वो भी 6 महीने की वारंटी देती है। तो हमने इसे 2500 रुपये में रिपेयर करवाया, यानी आधी कीमत में रिपेयर करवाया, और जो रिपेयर करने वाले हैं उन्होंने भी 6 महीने की गारंटी दी है। तो अब जिनका बजट कम है तो वो ये काम भी कर सकते हैं। और तो यूज़ बैटरी गारंटी के साथ अगर आप उनसे ख़रीदते हैं तो 9000 रुपये में वो आपको 200 एम्पेयर की बैटरी दे देंगे, जिसकी एक्चुअल कीमत मार्केट में इस वक्त तकरीबन 17 से 18 हज़ार रुपये के दरमियान में है। तो आपको 9000 रुपये में 6 महीने की वारंटी के साथ बनी हुई बैटरी मिल जाएगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सोलर पावर इजी ट्यूटोरियल्स हिंदी उर्दू की आज की वीडियो में हम बात करेंगे बैटरी की टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तो जो पुरानी बैटरीज़ होती हैं जिन्हें हम सोलर सिस्टम के साथ इंस्टॉल करते हैं और कुछ अर्सा गुज़रने के बाद उनका बैकअप टाइम कम हो जाता है, तो व्हाट्सएप पर बहुत सारे दोस्तों ने उन बैटरीज़ के बारे में मुख्तलिफ़ सवालात किए थे। तो ये उन्हीं व्हाट्सएप के सवालात के जवाबात की वीडियो है। यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने 4 मुख्तलिफ़ बैटरीज़ रखी हुई हैं। एक्साइड की N105, ये थोड़ी बड़े साइज़ की बैटरी है जिसे आमतौर पे 100 एम्पेयर की बैटरी कहा जाता है। और इसके साथ AGS का GL50 मॉडल है, इसे आमतौर पे 50 एम्पेयर की बैटरी कहा जाता है। और इसी तरह यहाँ पे एक्साइड की Gen 35 है जिसे 35 एम्पेयर की बैटरी कहा जाता है। और यहाँ पे एक ड्राई बैटरी भी रखी हुई है। ड्राई बैटरी दिखाने का मकसद ये है कि ये जो बैटरी है ये मुख्तलिफ़ है इन तीनों से। ये तीनों लेड एसिड बैटरीज़ कहलाती हैं। इनमें पानी डलता है और ये जो इसके आपको कैप्स नज़र आ रहे हैं, इन कैप्स को खोल दिया जाता है और इसमें जो वाटर लेवल है उसे यहाँ पे जो इन्होंने मेंशन किया हुआ है आप देख सकते हैं, अपर और लोअर के 2 लाइंस यहाँ पे लगाई हुई हैं। तो यहाँ तक वाटर लेवल इसका रखना ज़रूरी होता है, वरना इसकी जो लेड एसिड प्लेट्स होती हैं वो लेड की जो प्लेट्स होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं। तो बहरहाल पॉइंट हमारे ये है कि पहले तो हमें ये मालूम करना है कि हमारी बैटरी सही काम कर रही है या नहीं कर रही है। तो उसका सबसे अच्छा आइडिया ये होता है कि जब आप कोई भी नई बैटरी ख़रीदते हैं तो आपको उसका बैकअप टाइम ज़्यादा मिल रहा होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक 100 एम्पेयर की बैटरी है, तो अगर ये हमें किसी भी चीज़ को चलाने में, फॉर एग्ज़ाम्पल हम इसके ज़रिए फ़ैन चला रहे हैं, DC फ़ैन, और ये हमें 10 घंटे का बैकअप दे रही है, और 8 महीने गुज़र गए हैं या 10 महीने गुज़र गए हैं या 1 साल गुज़र गया, तो अब ये हमें 10 घंटे का बैकअप नहीं दे सकेगी, ये हमें 6-7 घंटे का बैकअप देना स्टार्ट कर देगी। यानी इसका जो बैकअप टाइम है वो कम हो जाएगा इसकी लाइफ के हिसाब से। तो उमूमन जो लेड एसिड बैटरीज़ होती हैं, अगर इन्हें प्रॉपर केयर के साथ यूज़ किया जाए तो 1 से 2 साल ये चलती हैं। अगर इसका इस्तेमाल ज़्यादा है तो 1 साल में इसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है, और अगर इस्तेमाल कम है यानी आप कम यूज़ करते हैं तो उस लिहाज से ये तकरीबन 2 साल तक चलती हैं। तो आज हम बात करेंगे इस बात के बारे में कि जब हमारी बैटरी पुरानी हो जाती है तो हम उसका क्या करें। तो सबसे पहले तो ये जहन में रखिए, सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि जब आपकी बैटरी पुरानी हो जाए, बैकअप टाइम उसका मिलना आपको कम हो जाए, तो आप उसे देकर एक नई बैटरी ख़रीद लें। और उसे देकर आपको तकरीबन छोटी बैटरीज़ पे 1000 से 1500 रुपये की बचत हो जाती है। इसके अंदर से जो लेड की प्लेट्स हैं वो निकाल के वो बेचते हैं और उससे उनको प्रॉफिट मिलता है। तो ऐसी सूरत में वो थोड़ा डिस्काउंट कर देते हैं न्यू बैटरी पर। और इसी तरह अगर बड़ी बैटरी है तो उस पर तकरीबन 2000 से 3000 और बाज़ जगहों पे जो है वो इससे भी ज़्यादा आपको प्रॉफिट मिल जाता है। तो पुरानी बैटरीज़ को देके नई बैटरी वारंटी में लेने। अगर बजट कम है तो अब क्या करें। अगर आपका बजट कम है तो ऐसी सूरत में आप ये कर सकते हैं कि बैटरी रिपेयरिंग वाले बहुत सारे लोग आपको मिल जाते हैं। जैसे ये हमने अभी जो हमारे सामने ये एक्साइड की बैटरी है, इसे हमने रिपेयर करवाया है। और रिपेयर करवाने से मुराद ये है कि इस बैटरी के उन्होंने तमाम जो अंदर के सेल्स थे उनको निकाल दिया है और उसकी जगह नए सेल डाल के हमें दे दिए हैं। अब जहाँ से हमने इसे रिपेयर करवाया है ये उनका गारंटी कार्ड भी है। यहाँ अगर मैं इसे थोड़ा सा वाज़े कर दूँ तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे इन्होंने हमें जो बात लिख कर दी है वो बहुत काम की है। इन्होंने लिखा है कि जनाब बनी हुई बैटरी है और इसकी गारंटी है 6 माह के लिए, और जो कीमत इन्होंने हमसे ली है वो है 2500 रुपये, यानी 2500 रुपये या 2500 रुपये। इस बैटरी की जो इस वक्त मार्केट में कीमत है वो तकरीबन 5,500 से 6,000 रुपये है।
तो 5,500 से 6,000 रुपये की आप ये नई बैटरी ख़रीद सकते हैं, जिसकी एक्साइड की जो कंपनी है वो भी 6 महीने की वारंटी देती है। तो हमने इसे 2,500 रुपये में रिपेयर करवाया, यानी आधी कीमत में रिपेयर करवाया, और जो रिपेयर करने वाले हैं उन्होंने भी 6 महीने की गारंटी दी है। तो अब जिनका बजट कम है तो वो ये काम भी कर सकते हैं, और जो भी आपके करीब में बैटरी रिपेयरिंग वाले हैं उनसे आप जो है वो बैटरी रिपेयर करवा सकते हैं। लेकिन शर्त ये है कि वारंटी या गारंटी में बैटरी रिपेयर करवाइएगा, ताकि आपको किसी किस्म का प्रॉब्लम का सामना बाद में ना करना पड़े। तो यहाँ पर जहाँ से हमने रिपेयर करवाई है तो ये वहाँ का कार्ड है, ये थोड़ा सा फोकस हो जाए ताकि जो यहाँ कराची में रहने वाले हैं अगर वो अपनी बैटरी रिपेयर करवाना चाहें तो यहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। मैंने इनसे कुछ प्राइस भी ले लिए थे, तो ये प्राइस भी मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे उन्होंने जो प्राइस दिए हुए हैं उसमें थोड़ा फोकस कर लेते हैं इसको। जी जनाब, 200 एम्पेयर की जो बैटरी है वो 5,500 रुपये में रिपेयर होगी अगर आप अपनी पुरानी 200 एम्पेयर की बैटरी उनको देंगे तो, और अगर 100 एम्पेयर की बैटरी देंगे तो वो 2,500 रुपये में आपको रिपेयर करके देंगे। इसी तरह अगर 65 एम्पेयर की बैटरी है तो वो 1,500 रुपये में रिपेयर करके देंगे, और अगर 50 एम्पेयर की आपकी बैटरी है तो वो 1,200 रुपये में आपको रिपेयर करके दे देंगे। और अगर आपके पास बैटरी नहीं है तो ऐसी सूरत में आप डायरेक्टली उन्हीं से यूज़ बैटरी भी ख़रीद सकते हैं। तो यूज़ बैटरी गारंटी के साथ अगर आप उनसे ख़रीदते हैं तो 9,000 रुपये में वो आपको 200 एम्पेयर की बैटरी दे देंगे, जिसकी एक्चुअल कीमत मार्केट में इस वक्त तकरीबन 17 से 18,000 रुपये के दरमियान में है। तो आपको 9,000 रुपये में 6 महीने की वारंटी के साथ बनी हुई बैटरी मिल जाएगी। इसी तरह 100 एम्पेयर की बैटरी जो कि 6 से 7,000 रुपये की वैल्यू की है न्यू, वो आपको यहाँ से 4,200 रुपये में मिल जाएगी। और इसी तरह 65 एम्पेयर की बैटरी 2,500 रुपये में, और 50 एम्पेयर की बैटरी 2,000 रुपये में मिल जाएगी। वारंटी का पीरियड भी देख लीजिए, 200 एम्पेयर की जो बैटरी है उसे 6 महीने की वारंटी में वो आपको देंगे, और इसी तरह जो 100 एम्पेयर की बैटरी है वो आपको मिलेगी 6 महीने की गारंटी में। और इसी तरह से जो 65 एम्पेयर की बैटरी है उसकी वारंटी 4 माह है, और 50 एम्पेयर की बैटरी की गारंटी 3 माह है। छोटी बैटरीज जो हैं ये जैसे 35 एम्पेयर की बैटरी है, ठीक है, और ये जो है वो हमारी 50 एम्पेयर की बैटरी है, तो इनकी लाइफ थोड़ी कम होती है। इसी वजह से इनका वारंटी पीरियड भी 4 माह और 3 माह है। और जो बड़ी बैटरीज़ होती हैं इनकी लाइफ ज़्यादा होती है, तो इस वजह से इनका वारंटी पीरियड भी 6 माह है। तो कम बजट वालों के लिए ख़ास तौर पे ये जो प्राइस हैं ये उम्मीद है कि ये बहुत हेल्पफुल होंगे। तो जितना आपका बजट है उस लिहाज से आप ख़रीदारी कर सकते हैं। न्यू बैटरीज़ का बजट है तो नहीं ख़रीद लीजिए, और अगर बजट कम है तो इस तरह से किसी अच्छी सी शॉप को ढूंढिए जो बैटरी रिपेयर करते हैं और वारंटी भी देते हैं। तो वारंटी में आप उनसे रिपेयर की हुई बैटरी ख़रीद लीजिए। ये आपका एक जो सीज़न है गर्मी का वो आराम से निकाल देगी। अगर आपने ख्याल से चलाया, एहतियात से उसे इस्तेमाल किया तो 2 सीज़न में आपके निकल जाएंगे, ठीक है। और ये बैटरी दिखाने का मकसद ये है कि ये जो ड्राई बैटरीज़ होती है ये रिपेयर नहीं होती हैं, लेकिन अगर आपके पास ड्राई बैटरी है तो आप जब उसे रिटर्न करेंगे दूसरी बैटरी के मुकाबले में इसके पैसे ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। ये दिखाने का मकसद ये है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको मज़ीद कुछ मालूमात में इजाफ़ा हुआ होगा। तो जब बैटरीज पुरानी हो जाती हैं तो उसका बैकअप टाइम कम हो जाता है। व्हाट्सअप का ये कॉमन क्वेश्चन था, बहुत सारे दोस्तों ने सवाल किया था कि पिछले साल हमने बैटरी ख़रीदी थी, बैटरी बहुत अच्छी चल रही थी, अब जो है वो बैकअप टाइम कम हो गया है। तो बैटरी की लाइफ जो है वक्त के साथ साथ बैकअप की सूरत में कम होती जाती है। तो इसलिए अगर आपकी बैटरी का बैकअप टाइम कम हो गया तो अब आपको ज़रूरत है एक दूसरी बैटरी की। अब चाहे वो आप रिपेयर की हुई बैटरी एक्सचेंज करवा लें या फिर आप न्यू बैटरी परचेज़ कर लें, आपके बजट पे डिपेंड करता है। तो अब यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ कि जो पुरानी बैटरीज़ होती हैं जिनमें जो उनकी प्लेट्स हैं वो वीक हो जाती हैं, उनको चेक करने का एक तरीका ये भी होता है कि आपके पास अगर एम्पेयर मीटर है तो इसे वोल्ट पे सेट कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसे वोल्ट पे सेट कर लिया है। तो ये जो प्रॉप्स हैं इसकी, इसे पुरानी बैटरी के साथ, जो ख़राब बैटरी है उसके साथ आप जब लगाएंगे, तो मैं यहाँ इसको लगा रहा हूँ। अकेले काम करना थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन ट्राई कर लेते हैं।
जी। तो ये थोड़ा सा वाज़े करते हैं यहाँ पे, ये हमने दोनों यहाँ पे लगा दिए हैं। अब यहाँ देखें आप, तो मैक्सिमम जो इसके हमें वोल्ट मिल रहे हैं वो 7 हैं, 6 to 7 है। तो जबकि एक जो 12 वोल्ट की बैटरी है वो डिस्चार्ज हालत में भी 10 के करीब वोल्ट शो कर रही होती है। तो अब ये जो बैटरी है इसकी लाइफ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि ये 6 से 7 वोल्ट इस वक्त शो कर रही है। तो इसके मुकाबले में अगर हम ये दूसरी बैटरी देखें जो इससे बेहतर कंडीशन में है, तो इसके जो वोल्ट्स हैं वो हमें अभी दिखाई देंगे। आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हमने यहाँ पे अटैच कर लिया है और ये देख लीजिए यहाँ पे ये 12.7 वोल्ट हमें शो कर रहा है यहाँ पे मीटर। और ये बैटरी जो है ये उससे बेहतर कंडीशन में है, ये इस वक्त 12.7 वोल्ट शो कर रही है। इसी तरह से ये जो छोटी सी बैटरी है ये भी ख़राब है, तो इसके भी मैं आपको वोल्ट दिखा देता हूँ। ये देखिए हमने इसका पॉजिटिव नेगेटिव अटैच कर दिया, यहाँ पे हमें शो कर रहा है कि 6.8 वोल्ट हैं इस बैटरी के अंदर। तो ये बैटरी भी ख़राब है, ठीक है। तो अगर आपकी बैटरी 10 वोल्ट से नीचे आ जाती है, रखे आप इस्तेमाल करें ना करें, आपने चार्ज की, उसकी चार्जिंग फुल हो गई, अब आपने उसको छोड़ दिया 2 दिन के लिए और उसके बाद आपने उसे चेक किया तो पता चला कि 8 वोल्ट या 7 वोल्ट शो कर रहा है, वो 8 या 7 वोल्ट शो कर रही है, तो इसका मतलब ये है कि अब उसमें जान नहीं है, वो आपको बैकअप टाइम नहीं देगी। तो यहाँ पर ये जो हमने बनी हुई बैटरी ली है इसे 2 दिन हो गए हमें लाए हुए, और 2 दिन से हमने इसे रखा हुआ भी इससे इस्तेमाल के लिए लगाया नहीं है। तो आइए ज़रा इसके भी वोल्ट्स देख लेते हैं। तो अभी ये वोल्ट कितने शो कर रही है यहाँ पर, तो ये हमने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है और ये देखते हैं जनाब इसके 12.1 या 12.2 यहाँ पे हमें इसके वोल्ट शो हो रहे हैं, ठीक है। ये मेरा हाथ हिल रहा है मुसलसल जी। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर 12.2 और 11.9, ये हमारा प्रॉप सही लग जाए जी। ये देखिए जनाब 12.2 है ये, और ये बैटरी इस वक्त बिल्कुल सही पोजीशन में मौजूद है। 2 दिन से इसे चार्ज नहीं किया गया, लेकिन उसके बावजूद भी इसमें 12 वोल्ट मौजूद है। तो बैटरी जब फुल चार्ज होती है तो 14 वोल्ट शो करती है या 13.7 वोल्ट पे जाती है। बड़े साइज़ की अगर बैटरी है 240 एम्पेयर की है तो 14.5 वोल्ट तक चली जाती है, और जब वो डिस्चार्ज होती है तो 10.5 वोल्ट तक आ जाती है। अगर 10 वोल्ट से ज़्यादा नीचे जा रही है तो इसका मतलब अब आपकी बैटरी की लाइफ पूरी हो चुकी है, अब आप उसको चेंज कर लीजिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से मज़ीद आपकी नॉलेज में कुछ इजाफ़ा हुआ होगा। अगर आपके जहन में कोई भी सवाल आता है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, और अगर आपके घर में सोलर सिस्टम लगा हुआ है उसमें कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो उसकी अच्छी सी वीडियो बना के मुझसे शेयर कीजिए, और मैं आपको उसका व्हाट्सएप पे जवाब दे दूंगा। व्हाट्सएप पे कमेंट्स मत किया कीजिए, बहुत सारे दोस्त व्हाट्सएप पे कमेंट्स करने लग जाते हैं, सवालों के जवाब वो पूछना चाहते हैं, तो उसके लिए यूट्यूब का कमेंट सेक्शन ही यूज़ कीजिएगा। व्हाट्सएप उन लोगों के लिए जिनके यहाँ सोलर सिस्टम लगा हुआ है और वो उससे परेशान हो रहे हैं किसी भी वजह से, किसी भी प्रॉब्लम की वजह से। तो बराए मेहरबानी इस बात से नाराज़ भी मत होइएगा कि आप व्हाट्सएप पे मुझसे सवाल करते हैं तो मैं जवाब नहीं देता हूँ। मैं कमेंट्स के जवाब यूट्यूब पे देता हूँ और वीडियोस के जवाब व्हाट्सएप पे देता हूँ। और जिन दोस्तों को अपने सिस्टम की वीडियो यूट्यूब पे शेयर नहीं करनी होती है वो मुझे मैसेज कर देते हैं कि जनाब आप मेरी वीडियो शेयर मत कीजिएगा, तो मैं उनकी वीडियो शेयर भी नहीं करता हूं। और अभी तक मैंने व्हाट्सएप की कोई वीडियो शेयर भी नहीं की है। मेरे पास काफ़ी ज़्यादा वीडियोस जमा हो चुकी हैं, लेकिन अगर आप अलाउ करेंगे तो मैं आपकी वीडियोस को शेयर करूंगा, ताकि दूसरे लोगों के साथ भी अगर वही प्रॉब्लम आ रहा है तो उनकी हेल्प हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, सोलर सिस्टम ज़रूर लगाइए, अपनी बिजली खुद बनाइए। अल्लाह हाफ़िज़।